नमस्कार दोस्तों, अश्विता हर्बल कॉर्नर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ IMC श्री तुलसी लॉजेंजिस कैंडी के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, IMC श्री तुलसी लॉजेंजिस ये विषय में बहुत सारी जानकारी आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी सर्दियाँ जाने वाली है और गर्मी आने वाली है। तो इस तरह के मौसम में, कुछ ठंडे कुछ गर्म मौसम में फ्रेंड्स, हमारे गले में खराश आने लगते हैं, खुश्की आने लगती है, गले में दर्द होने लगती है। इस तरह की बहुत सारी परेशानियां, खांसी जैसे परेशानियां होना आम बात हो जाता है। इसमें हम क्या करें? तो फ्रेंड्स, इसमें हम IMC की श्री तुलसी ले सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे गले की खराश के लिए। यह एक बेहतरीन मुखावास भी है। और गले में अगर जलन हो रहे हैं, गले में खारिश है, खांसी है या बहुत तेज़ खांसी है, ब्रोंकाइटिस है, इस तरह के संबंधित आपको परेशानी है, तो आप इसे बहुत ही आसानी से दूर कर सकते हैं IMC श्री तुलसी लॉजेंजिस के माध्यम से। यहाँ फ्रेंड्स, पाचन संबंधी जो भी बीमारियाँ होती है उसमें भी बहुत ज़्यादा लाभकारी है। या श्वास से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, फेफड़ों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, उसे भी ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा ये मदद करता है। तो श्री तुलसी लॉजेंजिस बहुत ही लाभकारी है फ्रेंड्स। और इसमें जो डाला गया है फ्रेंड्स, इसके इंग्रेडिएंट्स में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। इसमें एलोवेरा शहद डाला गया है और मुलहठी डाला गया है फ्रेंड्स, जो खांसी के लिए बहुत ही बेहतर होता है। आड़ूसा शहद डाला गया है इसमें तुलसी शहद डाला गया है फ्रेंड्स, और सौंठ डाला गया है, जो कि बिल्कुल ही सारे जो इसमें तत्व डाले गए हैं वो सारे बिल्कुल ही नेचुरल है, प्राकृतिक है और हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छे हैं और बहुत ही 100% ये फ़ायदेमंद होते हैं हमारे स्वास्थ्य के लिए। किसी भी तरह से कोई केमिकल नहीं है या इसमें नशे वाली चीज़ें जो नहीं डाला गया है, बिल्कुल ही प्राकृतिक तत्व इसमें डाले गए हैं, जो हमारे शरीर के लिए 100% सुरक्षित है हमारे स्वास्थ्य के लिए। तो इसका प्रयोग करके हम स्वस्थ होते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, जो कि इस पे इतना ही नहीं और भी बहुत सारी बीमारियाँ आप दूर कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जिसमें सिगरेट पीने की या तंबाकू खाने की आदत होती है। उन्हें जब भी सिगरेट या तंबाकू को खाने का दिल करे, जब इच्छा हो उन्हें खाने की, उस स्थान पर अगर इस गोली को दिया जाए तो वो धीरे धीरे अगर चूसेंगे तो उनकी आदत जो होती है स्वयं अपने आप धीरे धीरे छूट जाती है। वो लत के शिकार नहीं होते हैं और धीरे धीरे उनका जो लत है वो कम होने लगता है और धीरे धीरे वो खाना छोड़ देते हैं। उनके लिए बहुत ही बेहतरीन औषधि है, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि IMC की श्री तुलसी बिल्कुल ही 100% आयुर्वेदिक हर्बल प्रोडक्ट है और 100% ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है और इंडियन आयुर्वेदिक डिपार्टमेंट से WHO से सर्टिफाइड कंपनी है ये। इससे अगर लेते हैं आप तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, तो इसे आप ज़रूर लें फ्रेंड्स। आप इसे टॉफ़ी के रूप में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है, सुगंधित होता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। इसका फ्लेवर इसका बहुत ही स्वादिष्ट है, तो इसका ज़रूर प्रयोग करें और इतनी सारी परेशानियों को दूर करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ इससे बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ही प्रेस कर दें। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तो खुश रहें, मुस्कुराते रहें और स्वस्थ रहें। गुड IMC।